नमस्ते दोस्तों। अगर आप पिछले कुछ दिनों से मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो आपने एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया है। आपने अपने मन को देखना शुरू कर दिया है। आपने अपने विचारों को पहचानना शुरू कर दिया है। और शायद आपने अपने आप से बातें करना भी शुरू कर दिया है। यही हीलिंग जर्नी की शुरुआत है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या हम अपने मन से और गहरा जुड़ सकते हैं? क्या हम उसे शांत करना सीख सकते हैं? और इस हफ्ते हम एक बहुत ही सरल अभ्यास शुरू करेंगे जिसे हम बोलते हैं हमिंग प्रैक्टिस। ये कोई जादू नहीं है। यह अपने भीतर की शांति को महसूस करने का एक तरीका है। मैंने इसके लिए एक अलग वीडियो भी बनाया हुआ है जिसे आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और मेरे साथ मिलकर इस प्रैक्टिस को कर सकते हैं। पर अभी के लिए हम एक छोटा सा राउंड करेंगे और इसके लिए आपको सुखासन में बैठ जाना है और अपनी रीढ़ की हड्डी को सीधा रखना है। और आपको एक सिंपल, जैसे बी साउंड करती है, मधुमक्खी साउंड करती है, उस टाइप का एक हम साउंड करेंगे। और आप आंखें बंद कर लेंगे तो आपको ये साउंड बहुत ही गहराई से महसूस होगा। तो आप आंखें बंद कर लीजिए और एकदम शांत होके, बिना किसी टेंशन के, स्ट्रेस के आप बैठ जाइए। और चाहे तो अपना एक हाथ आप अपने स्टमक पे रख सकते हैं ताकि आप अपनी सांसों को महसूस कर सके। और हम एक बहुत ही गहरी सांस लेंगे। जब आप गहरी सांस लेते हैं तो स्टमक आपका बलून की तरफ फूल जाता है। तो स्टमक आपका फूल गया है और धीरे धीरे अब आप इस सांस को छोड़ दीजिए। और जब हम दूसरी सांस लेंगे, जब हमारा स्टमक पूरी तरीके से फूल जाएगा, इस टाइम पे हम एक साउंड करना शुरू करेंगे। मैं साउंड कर रही हूँ, आप मेरे साथ कर सकते हैं। तो जैसे जैसे हमारी सांस छूटती जाती है, हमारा साउंड थोड़ा थोड़ा लो होता जाता है। और फिर जैसे ही पूरी सांस हमारी छूट जाती है, स्टमक बिल्कुल अंदर चला जाता है। अगर आपने हाथ रखा होगा तो आपको महसूस हो रहा होगा। और ये साउंड बंद हो जाता है। पर ये जो हमिंग साउंड है, ये बहुत ही हीलिंग साउंड है। इस पूरे हफ्ते आप रोज कुछ मिनट इसका अभ्यास कीजिए। धीरे धीरे आप अपने मन को बेहतर समझ पाएंगे। आप अपने शरीर को महसूस कर पाएंगे। अपने भीतर की उस शांति को भी आप महसूस कर पाएंगे जो हमेशा से आपके अंदर मौजूद थी। मैं इस पूरी हीलिंग जर्नी में आपके साथ हूँ। आप बस जुड़े रहिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करते रहिए। आगे बढ़ने के लिए पहले इस हफ्ते आपको ये पूरी प्रैक्टिस करनी है। हर दिन एक कदम हीलिंग जर्नी की ओर बढ़ाते रहिए। सी यू ऑल सून। थैंक यू एंड बाय बाय। नमस्ते।